आखिर फाइटर जेट के पायलट सीट इंजेक्ट करके अपनी जान बचाने के बजाय उसी में बैठ कर मरना क्यों पसंद करते हैं? तो देखो, जब कोई फाइटर जेट के पीछे मिसाइल को लॉक कर देता है तो इनके पास सिर्फ दो ही ऑप्शन होता है अपनी जान बचाने के लिए। सबसे पहला, मिसाइल को डॉज करके ये बच जाए, जो कि बहुत ही मुश्किल है और अक्सर ज्यादातर पायलट इसमें फेल हो जाते हैं। और दूसरा है सीट इंजेक्ट करना, जिसमें पायलट तुरंत ही हवा में लॉन्च हो जाएगा और इसके पैराशूट खुल जाएंगे। लेकिन जैसे ही पायलट नीचे आएगा तो उसके बहुत सारे मेंटल और फिजिकल टेस्ट होंगे और अगर थोड़ा सा भी कमी निकला तो दोबारा प्लेन को कभी नहीं चला पाएगा। और जिसके लिए आसमान और प्लेन ही सब कुछ हो तो ये इनके बिना क्या करेंगे? इसी के लिए